हेलो फ्रेंड्स, क्या आपने डेल इंस्पिरन N5050 लैपटॉप को जो विंडोज़ 7 वर्जन था और विंडोज़ 8 ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ जो लैपटॉप कॉन्फ़िगरेशन आता था उसको अपग्रेड कर लिया है विंडोज़ 10 ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ और आपका ऑडियो डिवाइस या साउंड सिस्टम काम नहीं कर रहा है और आप इसके लिए ऑडियो डिवाइस ड्राइवर को सर्च कर रहे हैं गूगल पर, बट कोई एक परफेक्ट सॉल्यूशन नहीं मिल पा रहा है। तो मैं आपको अपने इस वीडियो में आपके डेल N5050 ऑडियो डिवाइस ड्राइवर के प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करने का एक बहुत ही सिंपल 4 से 5 स्टेप में एक सॉल्यूशन बताऊंगा, जिसको कंप्लीट करने के बाद आपका ऑडियो और साउंड से रिलेटेड जो भी इशू है वो सॉर्ट आउट हो जाएगा। इसके लिए हमको सबसे पहले करना क्या होगा कि हमें डेल की साइट पे जाने होगा। मैं ऑलरेडी डेल की साइट पे हूँ। आप जब डेल की साइट्स पे आते हो तो आप अपना प्रोडक्ट, फिलहाल ये मैं अपने इंस्पिरन N5050 के साथ काम कर रहा हूँ। आप यहाँ देखो कि डेल ने अपनी साइट में, ऑफिशियल साइट में साफ साफ मेंशन किया हुआ है कि डेल डज नॉट सपोर्ट विंडोज 10 और अबव ऑन योर डिवाइस। मतलब वो उसने मेंशन कर रखा है कि वो N5050 पर किसी भी तरह के डिवाइस ड्राइवर अपडेट को वो अब प्रोवाइड नहीं कराएगा अगर आप विंडोज 10 चला रहे हो। बट आप अपने ऑडियो डिवाइस को रन कर सकते हो और उसका ड्राइवर इंस्टॉल कर सकते हैं। आपको बस करना इतना क्या है, आपका ऑपरेटिंग सिस्टम जिसके साथ भी, जिस कॉन्फ़िगरेशन के साथ भी आता था, जैसा कि मेरे मामले में ये विंडोज 7 64 बिट के साथ आता था तो मैंने 64 बिट को चूज़ किया है। और आप इसमें से जो भी आपका है, विंडोज़ अगर 8 64 बिट है तो आप उसे भी चूज कर सकते हो। उसके बाद करना क्या है कि मुझे कैटेगरी में जाना है। कैटेगरी में मैं ऑडियो कैटेगरी चूज करूंगा। ऑडियो कैटेगरी करने के बाद देखो आप यहाँ पे ऑडियो ड्राइवर आ गया है। आप यहाँ पे इसका डिस्क्रिप्शन भी पढ़ सकते हो। यहाँ पूरा उसमें फाइल के डिटेल्स भी दिए हुए हैं, आप देख सकते हो यहाँ पे फाइल कितने साइज की है, कौन सा वर्जन है और ये किस टाइप का फाइल है। यहाँ पे डाउनलोड पे क्लिक करना है। जैसे ही आप इस डिवाइस ड्राइवर को डाउनलोड करते हो ये आपका डाउनलोड शुरू हो जाता है। तो दोस्तों मेरा यहाँ ड्राइवर डाउनलोड हो चुका है। अब मैं फोल्डर को ओपन करता हूँ। अभी देखो यहाँ पे ये मेरा ड्राइवर जो है वो डाउनलोड हो चुका। दोस्तों इस फाइल को एक्सट्रैक्ट इसलिए करना है क्योंकि ये जिप फोल्डर में, हमें करना क्या है कि राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे जो एक्सट्रैक्ट फाइल है इसको एक्सट्रैक्ट कर लेना है। और जैसे आप इसे एक्सट्रैक्ट करते हो ये फाइल फोल्डर में आपका ये आ जाता है। अभी देखो ये जब मैं फाइल फोल्डर के अंदर जाता हूँ तो यहाँ पे एक एप्लीकेशन प्रोग्राम मिलता है, सेटअप फाइल है। जो इस सेटअप फाइल के लिए क्या करना है, इसकी प्रॉपर्टीज को हमें चेंज करनी है। इसके प्रॉपर्टीज में हम जाएंगे। अभी देखो यहाँ पे सेकंड वाले टैब में कंपैटिबिलिटी जो है यहाँ पे आप जाओगे। देखो यहाँ पे क्या है, एक रन कंपैटिबिलिटी ट्रबल शूटर है। तो आपको ट्रबल शूट नहीं करना है, डिवाइस को रन करवाना है और हमारा प्रॉब्लम सॉर्ट आउट करना है। तो करना क्या है, तो सबसे पहली बात है कि देखो मैंने यहाँ पे अपना ड्राइवर को इंस्टॉल कर रखा है और मेरा डिवाइस काम कर रहा है। इस वजह से ये यहाँ पे मार्क है बट ये हाईलाइटेड नहीं है। ये सेम इस तरह से आएगा जैसे ये देखो आप यहाँ पे ऑप्शन हो रहा है, यहाँ मार्क कर पा रहे हो, ठीक इस तरह आप यहाँ मार्क कर पाओगे। क्योंकि मैंने ऑलरेडी से रन किया हुआ है इस वजह से ये नहीं दिखा रहा था। आपको करना क्या है, यहाँ पे मार्क करना है, यहाँ पे आपका ऑपरेटिंग सिस्टम का टाइप चूज करना है, उसके बाद अप्लाई कर देना है, देन ओके करना है। उसके बाद क्या करना है, इसको रन कर देना है। इसको जब आप रन कर दोगे तो उसके बाद डिवाइस इंस्टॉलेशन का उसमें आपको जो भी ऑन स्क्रीन इंस्ट्रक्शन आएगा उसको आपको फॉलो करना है। एक बार जब वो सारा कंप्लीट प्रोसेस हो जाएगा तो आपको क्या करना है कि अपने सिस्टम को रीस्टार्ट कर देना है। जैसे ही आप अपने लैपटॉप को रीस्टार्ट करोगे तो लैपटॉप को रीस्टार्ट करने के बाद मेरा डिवाइस अच्छे से इंस्टॉल हुआ है या नहीं, इसको देखने के लिए, डिवाइस ड्राइवर को देखने के लिए आप क्या करोगे कि डिवाइस मैनेजर में जाओगे। दोस्तों जैसे आप डिवाइस मैनेजर ओपन हो जाता है, आप देखिए ऑडियो में जब जाओगे आप यहाँ पे देखिए ऑडियो इनपुट आउटपुट में आपका ये हाई डेफिनेशन ऑडियो कोडेक, मतलब आपका ड्राइवर इंस्टॉल हो चुका है। दूसरा आप साउंड में जाओ, साउंड वीडियो एंड गेम कंट्रोलर्स में, यहाँ देखो ये मैं दिखा रहा है कि आपका IDT हाई डेफिनेशन ऑडियो कोडेक यहाँ मतलब प्रॉपर तरीके से इंस्टॉल हो चुका है। अब आप आसानी से अपने डिवाइस में अपने फेवरेट सॉन्ग्स का मजा ले सकते हैं। आप कम्युनिकेशन हेडफोन भी यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा और ये आपकी प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो गई हो तो वीडियो को लाइक करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करें एंड अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करें। तब तक के लिए नमस्कार, थैंक यू, बाय बाय।